أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسجد مقدس جمکران سے ہدایت ٹی وی کی یہ خصوصی پیشکش پروگرام شیعت کی فکری بنیادوں میں آپ سب کا خیر مقدم ہے اور آپ سب کا استقبال ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان سید عاصم علی باقری، آپ سب کا استقبال ہے آپ کے اپنے پسندیدہ پروگرام میں، اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں شاد و آباد رہیں، خیریت کے ساتھ رہیں، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کے، اور خدا آپ کو ہر بلا ہر وبا ہر مرض سے اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یقینا ناظرین خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ایک بار پھر سے اس نے یہ سعادت ہمیں نصیب کی کہ ہم حضرت حجت امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ذات مقدس سے منسوب مسجد یعنی مسجد جمکران میں حاضر ہیں اور اپنے پروگرام کو مزید آگے بڑھانے کے لیے آمادہ اور تیار ہیں۔ حضرت امام زمان کی نظر خاص ہے، یقیناً ہم دعا گو ہیں، خدا ہدایت ٹی وی ٹیم کو دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی سے نوازے تاکہ اسی طرح سے تعلیمات آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کو ہم مقدسات سے پیش کر سکیں، اور جو وہ مقدس مقامات ہیں ہماری کوشش رہتی ہے کہ وہاں سے زیادہ سے زیادہ پروگرام کو پیش کیا جائے تاکہ ہمارے پروگرام کی جو معنویت ہے وہ بھی دوبالا ہو جائے۔ ہم نے اپنے پروگرام شیعت کی فکری بنیادوں کا جو آغاز اس کی تعریف سے، اس کے مفاہیم سے، اس کے معنی سے کیا تھا، مختلف مرحلوں سے گزرتی ہوئی یہ بحث ہماری گزشتہ پروگرام میں یہاں تک پہنچی تھی کہ جو شیعت کے اوپر، مکتب تشیع کے اوپر جو عجیب و غریب بے بنیاد اور نامعقول الزامات لگائے جاتے ہیں اس کو ہم نے واضح کیا تھا اور اس کی رد بھی کی تھی گزشتہ پروگرام میں۔ ہمارے مہمان نے بتایا تھا کہ جو چند قسم کے جو الزامات لگائے جاتے ہیں، کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ شیعت جنگ صفین اور جنگ جمل سے وجود میں آئی، کسی نے کہا کہ واقعہ کربلا کے بعد شیعت کو شیعت کی ایجاد ہوئی ہے، کسی نے کہا عبداللہ ابن سبا کی طرف اس کی نسبت دے دی۔ عجیب و غریب جو نامعقول نظریات تھے ان سب کو پیش کیا ہمارے مہمان نے، اور جو اس کی رد تھی کما حق کہو اسے بھی پیش کیا جا چکا۔ اب آج کے پروگرام میں انشاءاللہ جو شیعت کا جو انحصار ہے ان اصول کے اوپر، ان اصول اعتقادات کے اوپر کہ جو شیعت کا طرح امتیاز ہے، انشاءاللہ اب آج سے ہم ان اصول اعتقادات کو پیش کریں گے، اور ہمارے عقائد میں جو سب سے پہلی چیز ہے، اہم ترین جو عقیدہ ہے ہمارا، وہ ہے عقیدہ توحید۔ لیکن عقیدہ توحید کو سمجھنے کے لیے، ذات بابرکت کو سمجھنے کے لیے، وحدانیت کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ اس پروردگار کی معرفت حاصل ہو جائے۔ لہذا عقیدے میں اور فکر میں ایک بہت گہرا رابطہ پایا جاتا ہے۔ فکر جس فکر میں جس قدر عمق اور گہرائی پیدا ہوگی اسی طرح سے ہمارے عقیدے میں مزید نکھار آتی چلی جائے گی۔ لہذا عقیدہ توحید کو سمجھنے سے سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہم معرفت کو سمجھیں، معرفت پروردگار عالم کو۔ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اول الدین معرفتہ، دین میں جو سب سے پہلی چیز ہے آغاز دین وہ معرفت پروردگار عالم سے ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ توحید تک ہمیں پہنچائے گا کون، خدا تک ہمیں کون سا دروازہ پہنچائے گا؟ آپ غور و فکر کریں، کتابوں میں نگاہ کریں، ورق گردانی کریں تو پتہ چلے گا کہ تنہا اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام ہی ہیں جو ہمیں وہاں تک پہنچائیں گے۔ یہ در اہل بیت ہے، اہل بیت اس شہر علم کا عظیم دروازہ ہیں کہ جس کے ذریعے سے ہم معرفت خدا تک پہنچ سکتے ہیں۔ اہل بیت ہی ساقی علم لدنی ہیں، اور اہل بیت ہی وہ ذوات مقدسہ ہیں جو تشنہ حقیقت کو سیراب کرتے رہتے ہیں۔ اہل بیت ہی معرفت کی وادیوں میں سفر کرنے والے مسافرین کو ہدایت بخشتے ہیں اور خدا کی ذات تک
जो पहुंचने के लिए सैर व सुलूक मुसाफरीन तय करते हैं उनको हिदायत फराहम करते हैं। हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम वो पहले मुफक्किर इस्लाम हैं जिन्होंने तौहीद को और खुदा के सिफात को अक्ली नुक्ते नज़र से पेश किया है। लिहाजा हज़रत अमीरुल मोमिनीन के वो खुतबात जो इस सिलसिले में मिलते हैं वो इल्म इलाहियात में नक्शे अव्वल भी हैं और हरफ आखिर भी। आइए अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और आपको रूबरू कराएंगे अपने मोहतरम और मुकर्रम मेहमान से। हमारे साथ यकीनन खुदा का शुक्र है कि हमेशा की तरह मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद नजीबुल हसन ज़ैदी साहब क़िबला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़िबला, सबसे पहले तो हम हिदायत टीवी टीम की जानिब से आपके शुक्रगुजार हैं कि इस अहम और संगीन मौजू पर जो आप खूबसूरती से अपने बयानात पेश करने के लिए और इस मौजू का हक अदा करने के लिए हमारे साथ मौजूद रहते हैं, हम आपके शुक्रगुजार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं भी आपका शुक्रगुजार हूं और आपकी टीम का, हिदायत टीवी की पूरी टीम का, साथ में नाज़रीन का भी शुक्रगुजार हूं कि इस खुश्क बहस को वो समाअत कर रहे हैं और उनसे ये इल्तिजा है, ये इल्तमास है कि अपनी दुआओं में फ़कीर को फरामोश ना करें और हम इस मुक़दस बारगाह से तमाम मोमिनीन के लिए, तमाम ही मोहब्बान अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम के लिए दुआगो हैं कि परवरदिगार हम सबको तौफीक बंदगी इनायत फरमाए। इलाही अमीन। यकीनन नाज़रीन, परवरदिगार आलम से दुआ है कि हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए जो भी मालूमात हमें फराहम हो रही हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए से, परवरदिगार से हमारी ये दुआ है कि हम सबको इसे अपने फ़िक्र में, अपने शऊर में रचाने और बसाने की तौफीक अता फरमाए। गुज़िश्ता प्रोग्राम में जो हमारी बहस थी वो एक हद तक जाकर रुक गई थी, वो इल्ज़ामात जो शियत के ऊपर नारवा लगाए जाते हैं उनका जवाब दिया जा चुका था मुकम्मल तौर पे। आज अब एतकादात की बहस शुरू होगी, शियत का इन्हसार जिन उसूल अकायद पर है हमारे, और सबसे पहली चीज़ उनमें से है जैसा कि मैंने अभी बयान किया तौहीद। तौहीद को समझने के लिए सबसे ज़रूरी है कि हम मारिफत परवरदिगार को समझें। मारिफत की राह में बड़ी दुश्वारियाँ आती हैं, आखिर उन दुश्वारियों का इजाला कैसे किया जाए और कैसे इन सब मुश्किलात को ख़त्म करके और मारिफत परवरदिगार आलम हासिल की जाए, हम यहीं से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और आपको ले चलेंगे अपने मेहमान की खिदमत में। क़िबला, जैसा कि आज से अब हम जो गुफ्तगू करेंगे वो एतकादात की करेंगे, अकायद की, और सबसे पहली चीज़ उसमें से वही वहदानियत परवरदिगार आलम। उससे पहले का जो मरहला है तौहीद को समझने के लिए मारिफत खुदा है। हालांकि मारिफत की राह में बड़ी दुश्वारियां पेश आती हैं, उन दुश्वारियों से कैसे निपटा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए सबसे पहले जो बुनियादी तौर पर जो मसला है वो ये है कि हम ये समझें कि हम कहीं से आए हैं, हमें कहीं जाना है जी, तो हमारी मंजिल क्या है। जब आप मंजिल को समझ लेंगे और आपको ये पता होगा कि हमें उस मंजिल तक पहुँचना है तो आप मंजिल तक पहुंचने की राह को भी तलाश कर लेंगे बेशक, और फिर उसमें अगर जो मुश्किलात आएंगी मंजिल तक पहुंचने में, जो मसाइल होंगे, जो रुकावटें होंगी जी हाँ, अगर मंजिल तक पहुंचना आपके लिए ज़रूरी होगा, अगर आप ये समझेंगे कि अगर इस मंजिल को हमने हासिल नहीं किया तो हमने मकसद हयात को पूरा नहीं किया जी, तो जब आपके पेश नज़र मंजिल तक पहुँचने में कोशिशें करना, जद्दोजहद करना और उस मतलूबा मकाम तक पहुंच जाना, जब ये रहेगा कि हमें अपने एम को, अपने मकसद को रीच करना है किसी भी तरह से हो, तो आप रुकावटों को हम दूर करेंगे जी। तो सबसे पहली जो मंजिल आती है वो ये कि आपके पेश नज़र ये होना चाहिए कि आप ये सवाल जो आपके जहन में कायम हो कि आप कहाँ से आए हैं, आपको कहाँ जाना है जी। रहम अल्लाह इमरमन अलमा मिन ऐन वफी ऐन व इला ऐन। अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं परवरदिगार उस शख्स पर रहमत नाजिल करे जो जानता है मिन ऐन कि वो कहाँ से है, वफी ऐन और कहाँ है, व इला ऐन और उसे कहाँ जाना है। जब हमें ये पता है कि हमें फ़लाँ मंजिल तक जाना है, फ़र्ज़ करें एक ऐसा शख्स है जो अपने घर से निकला, उसे ये नहीं पता उसे कहाँ जाना है, तो कभी इस मार्केट में घूम रहा है, कभी उस मार्केट में घूम रहा है, कभी इस चौराहे पर है, कभी उस चौराहे पर है, कभी इस दुकान पर है, कभी इस दुकान पर है, उसे पता ही नहीं है। सुबह से शाम वो भटकता रहता है, तो लाहासिल इधर से उधर वो घूमता रहता है जी। बहुत सारी चीज़ें उसे दिखती भी हैं, बहुत सारे ऐसे
मकामात आते हैं जहाँ पर वो कुछ चीज़ों की तरफ मजजूब भी होता है। जैसे फ़र्ज़ करें एक इंसान मसलन निकला, उसने देखा कि एक जगह पे मसलन मदारी जो है वो खेल दिखा रहा है, तमाशा दिखा रहा है। आजकल जो ऐसा बहरहाल शहरों में तो नहीं होता, आजकल तो बहुत ऐसे अफराद लोगों को नज़र आते हैं जो मदारी की शक्ल में हैं। वाह वाह। शहरों में बहरहाल देहातों में ऐसा होता था, मदारी और डुगडुगी बज रही है और वहाँ पर खड़ा हो गया। फिर आगे चला पता चला एक और कोई मंजर है, वहाँ पर कोई मसलन चुटकुले सुना रहा है तो वहाँ पे खड़ा हो गया, या कहीं मेला लगा हुआ है वहाँ पे खड़ा हो गया। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जिनके अंदर एक जाज़िबियत है, ज़ाहरी तौर पर इंसान मुतवज्जे होता रहता है, इंसान मुतवज्जे हो रहा है। जी तो जहाँ जहाँ उसको छोटी छोटी जाज़िबियत है वहाँ पे वो खड़ा हो रहा है। लेकिन एक शख्स जो वक्त की अहमियत को जानता है, वाह, जिसे पता है कि ये वक्त उसके लिए कीमती है, वो छोटी छोटी इस तरह की चीज़ों में खड़े होकर अपने वक्त को बर्बाद नहीं करता। सुभान अल्लाह। और उसके पेश नज़र अगर मकसद होता है, उसे पता है मुझे फ़लाँ चीज़ लेने के लिए मुझे जाना है और फ़लाँ जगह पे वो मिलेगी मार्केट में, वो सीधा उस दुकान पे जाएगा, वो चीज़ लेगा और वापस आएगा। वाह। तो इंसान का मिजाज ये है कि जब रास्ते में जी उसे मुख्तलिफ चीज़ें अगर दिखती हैं उनकी तरफ मुतवज्जे होता है, तो ये सारी वो चीज़ें हैं रुकावट बनती हैं इंसान को अपने मकसद तक पहुंचने में। बहुत सारी चीज़ें हैं जो उसे अपनी तरफ तवज्जो को उसको खींच रही होती हैं। अब इंसान का कमाल यह है कि तवज्जो को न बांटे और अपने काम में यकसोई के साथ लगे और जो चीज़ उसे हासिल करना है उसे हासिल कर ले। मसलन फ़र्ज़ करें, ये तो मैंने एक मामूली सी मिसाल दी थी किसी ऐसे इंसान की जो कि बाहर निकलता है और उसे ये पता नहीं है उसे क्या करना है, वो तो दिन भर ऐसे घूमता रहेगा। जी हाँ। लेकिन जिसे पता है, जिस इंसान को अपनी मंजिल नहीं पता है वो भटकता रहेगा, वो भटकता रहेगा। दूसरी मिसाल फ़र्ज़ करें, एक शख्स है उसे मिसाल के तौर पर MBBS का एग्ज़ाम देना है जी, या मिसाल के तौर पर इंजीनियरिंग में किसी एक उसको कंपटीशन में शिरकत करनी है, कोई एक उसका एग्ज़ाम है वो बहुत ज़रूरी है, उसे फ़ाइनल कर लेगा तो इंजीनियर बन जाएगा। तो अब देखिए कि वो जो शख्स है जिसे MBBS का इम्तहान देना है, उसके सामने बहुत सारी चीज़ें ऐसी आएंगी कि जिनमें वो मुलव्वस हो सकता है, मशगूल हो सकता है, लेकिन नहीं होगा जी। उसके सारे घर वाले क्रिकेट का मैच देख रहे हैं, वर्ल्ड कप आ रहा है देख रहे हैं, लेकिन वो अपनी तैयारी में क्यों लगा हुआ है? वाह वाह। इसलिए लगा हुआ है कि उसे इस मकसद को हासिल करना है, वो इन छोटी छोटी चीज़ों में जाके अपने वक्त को बर्बाद नहीं करेगा। तो ये बहुत सारी ऐसी रुकावटें, अच्छा रुकावटें भी आएंगी, उसे मेहनत करना है, उसे पढ़ना है, उसे मिसाल के तौर पर तैयारी करनी है, तो उसको सोने जागने का अपना जो स्केड्यूल है उसको रखना है, सेट रखना है, टाइम टेबल उसका होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। और बहुत सारे ऐसे मकामात भी आ सकते हैं कि जहाँ पर मिसाल के तौर पर कुछ ऐसी चीज़ें हों कि जहाँ पर कुछ अफराद न चाहते हों कि ये आगे बढ़े जी, तो उसको उन रुकावटों को तोड़ते हुए आगे बढ़ना है। बेशक। ये हर जगह होता है। बेशक। मसला ये है कि वो जो मकसद है वो कितना अहम है। जितना अहम मकसद होगा जी रुकावटें उतनी बड़ी होंगी। परवरदिगार की मारिफत एक अजीम तरीन मंजिल है, तो इसकी राह में जो रुकावटें हैं वो भी बहुत हैं। सुभान अल्लाह। अब आप इसको देखिए कि जो रुकावटें हैं वो कितने किस्म की हो सकती हैं। उलमा ने मुसलसल इसके ऊपर गुफ्तगू की है, यानी कम अज़ कम 12-15 ऐसी रुकावटें हैं कि जिन्हें हम सोचें तो हम ताज्जुब करेंगे, अच्छा ये रुकावटें हैं। अल्लाह अकबर। मारिफत यानी मारिफत हासिल करने की राह में ये सारी जहाँ रुकावटें। अब आप मैं उसमें से कुछ की मैं आपके खिदमत में मिसाल देता हूँ। बिस्मिल्लाह। देखिए, इंसान किसी भी चीज़ को अगर समझना चाहता है, मुझे नहीं पता कि फलां गुलाब का फूल कैसा होता है, मुझे नहीं पता चमेली का फूल कैसा होता है, तो आप एक बार मुझे बताएंगे, फिर उसके बाद तस्वीर खींचेंगे उसकी, या मिसाल के तौर पर नक्शो निगार बना के कहेंगे भाई ये गुलाब होता है जी, मेरे से नहीं समझ पा रहा हूँ, तो आप एक गुलाब का फूल ला के देखेंगे भाई ऐसा ये, अच्छा ये गुलाब का फूल होता है। फूल है अगर, किताब है अगर, मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें हैं जिनका ताल्लुक हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से, जिन्हें हम ज़ाहरी आँखों से देख कर पहचानते हैं, हमारे हवास खमसा से है, कुव्वत शामा से है, लामसा से है, बासरा से, ये सारी चीज़ें अगर हमारे सामने आती हैं जिनका ताल्लुक ज़ाहिर से है, तो उसका एक बेहतरीन अंदाज़ ये होता है कि हम कोई एक मिसाल दे देते हैं, कोई फूल, कोई कपड़ा, कोई किताब, ये सारी चीज़ें हम कहते हैं कि भाई आपकी अगर समझ में नहीं आ रहा है ऐसी किताब, ये किताब उससे हम समझते हैं, ऐसा फूल, तो हम जो मिसाल दी जाती है मिलती जुलती चीज़ उससे चीज़ ताकि हमारा ज़हन वहाँ तक पहुँच जाए, उस असली चीज़ तक। मिसाल के ज़रिए से हम फलां मिसाल के तौर पर हमें नहीं पता एक मिठाई होती है हमारे यहाँ बर्फी,
जायका कहते हैं। आपने कहा कि आइए हम आपको बर्फ़ी खिलाते हैं, ये इसको बर्फ़ी कहते हैं। अच्छा साहब, ये हम वहाँ पर तलाश करेंगे। बहुत सारी ऐसी आम किसे कहते हैं, आपने लाके आम दे दिया, भाई ये आम है जी। अब हमें समझ में आ गया आम क्या है, अब हम कभी नहीं भूलेंगे, हमेशा समझ में हमें आ गया कि आम क्या है। तो अगर कोई चीज़ हम तारीफ़ के ज़रिए से नहीं समझ रहे हैं, नक्श नगार के ज़रिए से नहीं समझ रहे हैं, तो हम अगर हमारे पास वो चीज़ आ जाती है, उसे वो असली चीज़ आ जाए तो हम समझ जाते हैं, उससे हम समझ जाते हैं, मिसाल के ज़रिए से समझ जाते हैं। अब मसला ये है मारिफत परवरदिगार के साथ में, जो एक मुश्किल है वो ये कि कोई ऐसी हस्ती है अगर जिसकी कोई नज़ीर ही नहीं है, वाह, जिसकी कोई मिसाल ही नहीं है, लैसा कमिस्लही, अब उसे कैसे हम मिसाल दें, वाह वाह वाह, अब हम उसे कैसे समझाएं। अब हम जितना भी गौर करते हैं, जितनी भी मिसालें लेके आते हैं, लैसा कमिस्लही शय, सुभान अल्लाह, वो तो ऐसी है ही नहीं। इसलिए कि वो जो भी हम मिसाल लेके आ रहे हैं, उस मिसाल के अंदर एक नक्श पाया जा रहा है और वो कमाल मुतलक है, जज़ाकुम अल्लाह, उसके अंदर कोई नक्श नहीं है। हमारी सारी मिसालें नाकिस हैं, वो कामिल है। तो हम जितनी भी चीज़ें हम पेश करते चले जाएंगे, मिसालों के हम अंबार लगाते चले जाएंगे बेशक, लेकिन जितनी भी हम मिसालें लेंगे वो नहीं है, वो इसके अलावा है। हम मिसालों को जहन को करीब करने के लिए ज़रूर पेश कर रहे हैं, जी हाँ, करीब करने के लिए ज़रूर लाते हैं, लेकिन ये वो चीज़ें हैं जो हम करीब होते हैं, जिससे जो हमने देखी हुई है, मुशाहदे में हैं जी। लेकिन जब हम उसकी बात करते हैं तो उसकी कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिसको हमने मुशाहदा किया हो। वाह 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 वाह। हम ना हम ज़ाहरी तौर पर जिन चीज़ों से हम मुतासर होते हैं, हम उसकी किसी भी चीज़ को देखकर हम ये नहीं कह सकते कि हाँ ये वो चीज़ है कि ऐसी ही कोई चीज़ खुदा के यहाँ है। आप मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें, एक इंसान है बहुत ताकतवर है, हमने कहा ये इतना वज़न उठा सकता है, अब हम कहते हैं कि खुदा इससे भी ज़्यादा ताकतवर है, इसकी ताकत कहाँ और उसकी ताकत कहाँ। जज़ाकुम अल्लाह। हम कहते हैं कि ये शख्स ये पढ़ा लिखा है, ये आलिम है, खुदा इससे भी बड़ा आलिम है, तो ये नहीं है। हम कहते हैं कि ये शख्स है, ये लोगों को मसलन बांटता है, ये सखावत करता है, ये सखी है, खुदा इससे भी ना, कतन ऐसा नहीं है जी। इसकी सखावत, इसका इल्म, यानी कंपेयर नहीं कर सकते हम खुदा से, बिल्कुल नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते कि अंतुमुल फुकरा वल्लाहु वल गनीउल हमीद, हम सब फकीर हैं। सुभान अल्लाह। तो जो हमारे पास ताकत है, जो हमारे पास कुदरत है, ये उसी की जानिब से है। तो अब एक मंजिल ये है कि जितनी भी चीज़ें हमारे सामने और हमारे मुशाहदे में हैं, उनमें से हम किसी भी चीज़ को मिसाल बनाकर पेश नहीं कर सकते। आज की दुनिया में आज जो मुख्तलिफ चीज़ों को हम एक दूसरे से पहचानते हैं, तो क्यों हम कंपेयर कर लेते हैं, हम कभी कुछ चीज़ों का तकाबुल कर लेते हैं जी। हम कहते हैं कि भाई मसलन फ़र्ज़ करें कि आप कहते हैं कि हम करबला नहीं गए, तो करबला कैसी है, हम बताने की कोशिश करते हैं भाई ऐसा है करबला में जाते हैं, या ऐसा यहाँ पर फ़ुरात है, यहाँ पर रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, यहाँ पर रोज़ा हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास है, ये बैनुल हरमैन है, नहीं समझ में आता उसके जिसको हम समझा रहे हैं। तो एक बार हम क्या करते हैं कि एक नमूना, एक तस्वीर उसके सामने पेश करते हैं बेशक, या एक ऐसी इमारत कि जो करबला की तरह है हमने बनाई, जैसे बहुत सारे अफराद ऐसे हैं कि जिन्होंने इमाम बारगाहें तामीर की हैं और बिल्कुल करबला की तरह, मसलन आप फ़र्ज़ करें, मैं एक सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, फ़र्ज़ करें कि लखनऊ में एक जगह है काजमैन जी, वो कहते हैं काजमैन। अब आप कहते हैं इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम का रोज़ा कहाँ पर, कैसे है, क्या है, तो हम उनको समझाने के लिए कहते हैं कि ये देखें ये लखनऊ में ये जो काजमैन है ऐसे ही वहाँ पर भी है। वाह वाह वाह। या बारगाह है मसलन नजफ़, कहते हैं जैसे यहाँ पर है ऐसे ही वहाँ पर भी है। तो ये जो इस तरीके से हम मिसाल दे कर बयान कर रहे हैं, ये कुछ है तो हम मिसाल दे रहे हैं, वाह वाह कुछ वा, है जी। लेकिन हम एक ऐसी ज़ात के बारे में जब मारिफत हासिल कर रहे हैं जिसके लिए किसी भी चीज़ को हम मिसाल नहीं बना सकते हैं, अब जाहिर है कि उसको समझना मुश्किल हो जाएगा, उसको हम समझेंगे तो हम कैसे जी, समझेंगे जी। इसलिए कि उसकी कोई भी ऐसी चीज़ नमूने के तौर पर हम नहीं पेश कर सकते कि ये है तो फिर ऐसा खुदा है, कोई भी चीज़ हम ऐसी पेश नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ ये है कि इंसान की एक तबीयत है, इसमें कुछ चीज़ों से उसको लगाव होता है, कुछ चीज़ों की तरफ उसका रुझान होता है। मसलन फ़र्ज़ करें एक घर है जो उसके लिए बिल्कुल शनासा है, वो पहचानता है उस घर में, जब भी हम कहते हैं कि जाओ फलां जगह पर जाओ फलां मकाम पर जाओ, चला जाता है आसानी से, चला एक रास्ता है आसानी से चला जाता है, फिर वापस आ जाता है, फलां बाज़ार में जाओ,
सब आसानी से हो जाता है। लेकिन दूसरे मुल्क में रहने वाला, उसको किसी ऐसी जगह पे ला के छोड़ दिया जाए, कहा जाए फलां जगह पे जाओ, तो वो ताज्जुब करेगा, भाई कैसे जाऊँ, क्या करूँ, 25 चीज़ें 25 सवाल, पता नहीं, जानता नहीं उस जगह, जानता नहीं है। लेकिन एक महल्ले का अगर रहने वाला है तो उसके लिए उसके सामने है। जी। तो इंसान का मसला यह है कि वो उसकी तबीयत जिन चीज़ों से उसको लगाव होता है उससे मानूस होता है। अब मंजिल यह है कि जब कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जहाँ पर इंसान को कुछ पता ही नहीं है, अब अकेला कहीं अकेला है, उसे कह दिया जाए फलां बयाबान में, फलां दश्त में, एक ऐसे मकाम पे जाओ, वहाँ पर एक मिसाल के तौर पर एक कान है, एक सोने का ख़ज़ाना है, वहाँ पे तुम्हें मिलेगा। लेकिन वो ख़ज़ाने को हासिल करना जितना भी चाहे, लेकिन दश्त में बयाबान में अकेले जाने से डरेगा, वहशत होगी, चूँकि अजनबी जगह पर वो परेशान होता है। तो ये एक मंजिल है इंसान के लिए, जो चीज़ रुझान का सबब है वो ये कि पहले से वो कुछ जानता हो। अब मारिफत परवरदिगार यह है कि इंसान उसके आसार से उसको पहचानता है, लेकिन अलग से परवरदिगार की किसी भी सिफत को या किसी भी इस नौइयत से कि वो देखे कि भाई ये एक मिसाल बन रही है हमारे रब तक पहुँचने के लिए, तो ये एक मुश्किल बनती है इंसान के सामने, अजनबियत। तो इंसान चूँकि मादी है तो मादियत जो है वो गालिब हो जाती है, और ये मादियत उसके लिए एक दीवार खड़ी करती है खुदा से जुड़ने के लिए। जज़ाकुमुल्लाह क़िबला, फिर से हम आपकी खिदमत में आएंगे और इंशाल्लाह इस गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। यकीनन नाज़रीन, खुदा की मारिफत हासिल करने के लिए बहुत सी रुकावटें होती हैं, उनमें से एक ये है कि जो भी हम चीज़ मिसालें लाकर दूसरी तमाम अशिया को समझ सकते हैं, खुदा के लिए ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि परवरदिगार आलम खुद कह रहा है लैसा कमिस्लिही शय, उसकी मिसल कोई भी शय नहीं है, हम जो कुछ भी लाएंगे वो सब नाकिस होगी, उन सब में कोई ना कोई खामी होगी, लेकिन परवरदिगार कमाल मुतलक है। इसकी मारिफत में और जो रुकावटें आती हैं, क्या असबाब होते हैं, इंशाल्लाह मज़ीद इस पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन रुकेंगे एक छोटे से वक्फे के लिए, हाज़िर होंगे वक्फे के बाद, देखते रहिए शियत की फिक्री बुनियादें। नाज़रीन, एक बार फिर से हम आपका इस्तकबाल करते हैं, आप देख रहे हैं शहर मुक़दस कुम से मस्जिद जमकरान से प्रोग्राम शियत की फ़िक्री बुनियादें। हिदायत टीवी की खुसूसी पेशकश में आप लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, हम आपके भी यकीनन शुक्रगुजार हैं कि आप अपना कीमती वक्त निकालते हैं, हमारे प्रोग्राम में दिलचस्पी लेते हैं और हमारे प्रोग्राम से जो कुछ कस्बे फैज़ करते हैं इस पर गौर व फ़िक्र भी इंशाअल्लाह करने की कोशिश करते होंगे, और इस अहम मौजू पर बेहतरीन गुफ्तगू कर रहे हैं हमारे साथ हमारे मोहतरम और मुकर्रम मेहमान हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना सैयद नजीबुल हसन ज़ैदी साहब क़िबला। अकायद की गुफ्तगू को शुरू करने से पहले हम उसके एक मुकदमे के तौर पर तौहीद को समझने के लिए मारिफत की गुफ्तगू से आज हमने अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया है। खुदा की मारिफत हासिल करने के लिए उसकी राह में, मारिफत की राह में जो मुश्किलें पेश आती हैं बहुत एक हैं, उनमें से हमारे मेहमान ने जिक्र ये किया कि किसी भी चीज़ के ज़रिए हम खुदा की मिसाल नहीं ला सकते, क्योंकि हर चीज़ में नक्स पाया जाता है, लेकिन वो ज़ात ज़ाते बाग कमाल है, वो खालिक कमाल है। दूसरी बात यह कि परवरदिगार आलम की मारिफत हासिल करने में एक मुश्किल ये भी है कि हम जो है वो मादे के बने हुए, ये कायनात मादे की बनी हुई, लेकिन परवरदिगार आलम जो है वो मावराए मादियत है, उसको मादियत में नऊज़ु बिल्लाह हम महदूद नहीं कर सकते हैं, लिहाजा ये भी एक मुश्किल है जो मारिफत की राह में पेश आती है। मज़ीद जो मुश्किलात इस मादियत के सिलसिले में हमारे मेहमान बयान कर रहे थे, हम इसको आगे बढ़ाएंगे। क़िबला, इंसान जैसे कि आपने अर्ज़ किया था वक्फे पे जाने से पहले, इंसान मादे का बना, हम मादे के पैकर हैं, हम कैसे उस नूरानी वजूद को समझ सकते हैं? तो यही एक मुश्किल है, यानी इसको आपको लेके चलना होगा कि हाँ ये एक रुकावट है। जी हाँ, ये एक मुश्किल है, इस मुश्किल को समझते हुए आपको आगे बढ़ना है। जी हाँ, यानी हम अगर ये सोचें कि हम खुदा को बिल्कुल आप ऐसे ही समझ लें जैसे मुख्तलिफ़ चीज़ों को, जैसे हमारे सामने मिसाल के तौर पर ये कैमरा है, मिसाल के तौर पर आपका ये कलम रखा हुआ है, कागज़ है, मेरे पास ये आईपैड है, ये जितनी भी चीज़ें हैं, तो अगर हम इस तरह से सोचेंगे, हम खुदा को समझेंगे तो नहीं समझ सकते हैं, ये हमारे लिए रुकावट है बेशक, क्योंकि हम एक मादे के अंदर हैं, हम सुनते हैं वो भी मादा है, हम जो खाते हैं हमारा सब ताल्लुक़ खाने पीने चखने सारी चीज़ों का ताल्लुक़ देखने का सब कुछ एक हम इस हिसार में हैं जो मादियत का हिसार है बेशक। अब इस हिसारे मादियत को तोड़ के
हमें एक रूहानियत का सफ़र करना है और वो भी सफ़र सफ़र मारफत परवरदिगार है, तो ये आसान नहीं है, ये इसकी अपनी मुश्किलात हैं। अब आप देखिए मसलन मादे की अपनी मुश्किलात हैं, मादे के अपने मसाइल हैं, अपने इसके जो मवाने हैं। आप जो भी चीज़ है, खुशबू है, ये भी मादा है, आप सूंघकर इसका पता लगाते हैं, कलर है, रंग है, इसका पता आप देख कर लगाते हैं, इसका ताल्लुक मादियत से है। अजसाम है, ये चीज़ ज़रीफ़ है, लतीफ़ है, ये मोटी है, ये खुरदुरी है, ये भी महसूस करते हैं मादे से, मादे से महसूस करते हैं, सोते जागते उठते बैठते आँखों से, सारी चीज़ों से, अपने सारे जिस्म के आज़ा से, जितनी भी चीज़ों को आप महसूस करते हैं और अपने इल्म की मंजिलों में उसको लेके आते हैं कि जहाँ पर आपको दर्क होता है कि ये चीज़ के हम आलिम हो गए, सारी चीज़ें जिनका ताल्लुक मादे से है। अब जिसे खुदा कहा जाता है उसका क्या है, उसका तो कोई ताल्लुक मादे से नहीं है। अब आप देखिए जो चीज़ें हम ख्वाब में देखते हैं, अब हम कहते हैं कि ये वो चीज़ है कि जिसे तो हमने ख्वाब में भी नहीं देखा और हम ख्वाब में भी ये नहीं समझ सकते हैं कि ख्वाब के लिए कहा जाए कि भाई हाँ हमने ख्वाब में खुदा को देखा, नऊज़ुबिल्लाह, चूँकि ख्वाब में नऊज़ुबिल्लाह ख्वाब में भी वही चीज़ें दिखती हैं। जी हाँ, इसलिए कहते हैं उलमा कहते हैं ख्वाब में भी, स्कॉलर्स कहते हैं ख्वाब में भी वही चीज़ दिखेगी कि जो आपने देखी होगी। जी हाँ, उन्हीं चीज़ों को जोड़ तोड़ के आप देखेंगे। तो इसका मतलब यह है कि अगर उस चीज़ को जो आप देख रहे हैं ख्वाब में, वो भी आपके जहन की उसका भी ताल्लुक मादियत से ही है, उसका भी ताल्लुक मादियत से है, तो आप सारे मादियत को आप तोड़ेंगे, तोड़ के आप आगे निकलेंगे, तो जितना अपने वजूद को पाकीज़ा बनाएंगे उतनी मारिफत परवरदिगार आएगी। एक मंजिल ये है, रुकावटों को कैसे तोड़ा जाए, सुभान अल्लाह, मादियत की दीवारों को जितना गिराएंगे उतना आपका वजूद निखरेगा, सुभान अल्लाह। अब एक मंजिल ये है कि अगर फ़र्ज़ करें कि हम इसी दुनिया में हम चाहते हैं कि भाई हम इसी तरह से हम खुदा को समझें और इन्हीं सारी चीज़ों से, तो नतीजा ये होता है कि इंसान जिस तरह से मादी होता है वो खुदा के लिए जो दलाइल कायम करता है वो भी मादी होते हैं, अल्लाह हू अकबर, फिर वो अपनी तरह समझता है। जी, लिहाजा हम मोहताज हैं उस दर के जिसने हकीकत में खुदा को बताया कि इसकी मारिफत कैसे हो सकती है और वाकई हमें रास्ता बताया है, वो दर के जो पाकीज़ा है, मानवी है, रूहानी फिजा है, जिसकी जहाँ मादियत का गुजर नहीं है, वो हमें बता रहा है कि खुदा क्या है। अब इसकी तरफ हमें आना है कि वो क्या है, उसके बाद में आएंगे। एक और जो मारिफत के मकाम पर जो एक और मुश्किल आती है, चूँकि हम मुश्किलात को बयान कर रहे हैं, एक और जो मुश्किल आती है वो ये है कि हम इस दुनिया में अगर किसी चीज़ को नहीं समझते हैं तो हम देखते हैं कि इसकी ज़िद क्या है, नफ़ी क्या है, उस नफ़ी से हम समझते हैं, बास चीज़ों को हम अजदाद से समझते हैं। मसलन आप ये देखिए कि हम ये रात है, अब ये रात अगर हमेशा रात ही होती तो हमें नहीं पता होता कि दिन क्या है। वाह वाह, अब दिन और रात को हम कैसे समझते हैं, हम जब दिन में होते हैं तो कहते हैं कि भाई ये जब ढल जाएगा अब रात आएगी, कहा भी जाता है कि चीज़ें अपनी जिद से पहचानी जाती हैं। हाँ जी, तो रेफुल अशिया बेजदा देहा, वाह, अपनी ज़िद से अशिया को पहचाना जाता है और आप पहचान सकते हैं। अब एक मंजिल है, आप इसमें देखिएगा, गौर कीजिएगा, जब हम आँख से देखते हैं, आँख से हम देख रहे हैं, मसलन हमारे सामने, मसलन हम आपको देख पा रहे हैं, आँख से देख रहे हैं हम, मिसाल के तौर पर ये जो लाइट्स लगी है इसको देख रहे हैं, ये मस्जिद जमकरान का हसीन मंज़र हम अपनी आँखों से देख रहे हैं, सब हम देख रहे हैं, इस वक्त रात हो रही है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो काबिल दीद हैं, यहाँ तक ये कलम भी रखा हुआ है। जी हाँ, रात है लेकिन हम देख रहे हैं, सब कुछ हम देख रहे हैं। अभी जो है आप फ़र्ज़ करें कि ये सारी लाइट यहाँ का फ्यूज़ जो मरकज़ी है उड़ जाए, अंधेरा हो जाए, अंधेरा हो जाए बिल्कुल। जी हाँ, तो जो हम छोटी छोटी चीज़ों को देख रहे हैं यहाँ पर इस टेबल पे, मिसाल के तौर पर ये कवर जो है, ये जो यहाँ पर ये पोशिश है, हाँ, ये इसके ऊपर फ़र्ज़ करें कि मेज़पोश जो इसके ऊपर नक्श व नगार बने हुए हैं इसको भी हम देख पा रहे हैं, लेकिन अगर ये लाइट चली जाए, मर्क्यूरी फ्यूज़ जो है उड़ जाए, तो ना आप मुझे देख पाएंगे, ना मैं आपको देख पाऊंगा, ना ये कलम नज़र आएगा, ना ये कैमरा नज़र आएगा, ना ये लाइट नज़र आएंगी, यहाँ तक ये जमकरान की ये मस्जिद ये नज़र नहीं आएगी, अंधेरा हावी हो जाएगा। मतलब ये है अंधेरा हावी हो जाएगा, इसका मतलब ये है कि एक चीज़ तो वो है कि जिनको हम देख रहे हैं, तवज्जो कीजिएगा, कुछ चीज़ें वो हैं जो अशिया की सूरत में जिन्हें हम देख रहे हैं, कुछ चीज़ें वो हैं कि जो एक इन अशिया को दिखाने का सबब हैं। वाह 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 वाह, इनमें दो चीज़ें हैं। वाह वाह, एक हमारी आँख है और एक नूर है।
मिसाल के तौर पर ये लाइट रहे, ये सारी चीज़ें रहें, खुदा ना खास्ता ऐसा होता है अचानक कोई हमारे ऊपर एक आरजा तारी हो जाए, हमारी बिनाई चली जाए, खुदा ना खास्ता। अब ये नूर भी है, ये चीज़ें भी हैं, लेकिन हम नहीं देख पाए, नहीं देख सकते जी। तो इसका मतलब ये है कि मुख्तलिफ चीज़ों का होना ज़रूरी है कि जिनके ज़रिए से हम अशिया को हम दर्क करें और समझें कि ये चीज़ें हैं। अब आप देखें कि ये जितनी भी चीज़ें हैं, मसलन हमारे सामने दीवार है, ये वो सारी चीज़ें, अब जब हम इसमें गौर करते हैं तो एक चीज़ है जो नूर, नूर इनके ऊपर पड़ रहा है और हमारी आंख दिखा रही है तो हम इन सारी चीज़ों को देख पा रहे हैं। तवज्जो कीजिएगा, अब आप आंख से देखते हैं तो आपको दीवार भी दिखती है, मसलन फ़र्ज़ करें दरख्त भी दिखता है, आसमान भी दिखता है, जानवर आदमी सारी चीज़ें आप देखते हैं। तो अब इंसान को फिर इससे इंसान समझता है इसके ज़रिए से, बेशक। अब एक मिसाल के अंदर थोड़ी सी दिक्कत कीजिएगा कि हम रंगों को भी इसी तरीके से समझ रहे हैं कि मसलन ये कुर्सी का रंग ऐसा है, आपका रंग ऐसा है, मसलन ये जो दीवारें हैं इनका रंग ऐसा है। अगर ये नूर चला जाए, तवज्जो कीजिएगा, ये नूर चला जाए तो क्या ये सारी दीवारों का रंग भी चला जाएगा या इनकी साख्त भी चली जाएगी या जिनकी कैफियत है, इस लाइट की जो कैफियत है, इस टेबल की कैफियत है, वो भी ख़त्म हो जाएगी? नहीं, कैफियत इनकी अपनी जगह पर रहेगी, इनके रंग और इनके सारे नक्शो नगार ये सब बाकी रहेंगे अपनी जगह, हाँ। लेकिन जो एक वास्ता था, वास्ते फैज़ वो नूर था, उसके जाने की बुनियाद के ऊपर ये सारी खसूसियतें रखते हुए कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी। वाह वाह। चूँकि ये नज़र नहीं आएंगी, इनकी खसूसियतों को भी हम नहीं नज़र में ला सकेंगे। सुभान अल्लाह। जब दीवार नज़र नहीं आएगी तो नक्शो नगार भी नज़र नहीं आएगा, नक्शो नगार भी नहीं नज़र आएगा। जब हम मिसाल के तौर पर आपका पेन नहीं देखेंगे तो ये भी नहीं देख पाएंगे, उसका रंग भी नहीं समझ पाएंगे, रंग भी नहीं समझ पाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि एक मंजिल ये होती है कि जहाँ पर एक मकाम है कि एक वास्ते के ज़रिए से, इस नूर के ज़रिए से, इस नूर के तुफैल में हम मुख्तलिफ चीज़ों को हम देख रहे हैं। मोमिन की जो शान है वो ये है जी, वो नूर ईमानी से मुख्तलिफ चीज़ों को देखता है। सुभान अल्लाह। नूर ईमानी से मुख्तलिफ चीज़ों को देखता है। अब जब वो नूर ईमानी से देखता है तो ज़ाहिर है कि उसकी आँख खुली हुई होती है, उसकी दिल की आँख खुली होती है। जब दिल की आँख खुली होती है तो अशिया का वो मुशाहिदा कर रहा होता है। सुभान अल्लाह। अब आप देखेंगे किस तरह से मुशाहिदा कर रहा होता है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, अबा बसीर हैं और इब्ने हारून नामी एक शख्सियत, दोनों नाबीना हैं, दोनों नाबीना हैं और मौला के साथ गुफ्तगू हो रही है, मौला बैठे हुए हैं। मौला कहते हैं कि ए अबा बसीर, ये ज़रा बताओ कि यहाँ पर जो लोग हैं वो मुझे देख रहे हैं? तो अबा बसीर जो है वो कहते हैं कि ये लोगों से पूछते पाछते हैं, नहीं हम तो यहाँ पर इमाम तो नहीं है, यहाँ पर हम नहीं देख रहे हैं। इब्ने हारून कहते हैं कि हाँ मैं देख रहा हूँ। अब बड़ी अजीब चीज़ है कि एक नाबीना दूसरे नाबीना से कह रहा है तुम अपने वक्त के इमाम को देख रहे हो, और वो नाबीना है, वो नाबीना को जवाब दे रहा है कि हाँ मैं देख रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ। पूछने वाला भी नाबीना है और कहने वाला भी नाबीना है। वाह वाह वाह। और बड़े मजे की बात यह है कि वो जो जिनकी आंखें खुली हुई नहीं देख रहे हैं। वाह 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 वाह। और यहाँ पर ये जो फिर इब्ने हारून कहते हैं कि मैं कैसे ना देखूं, मैं कैसे ना देखूं, वो हुज्जत खुदा है, वो हर जगह मेरे साथ है। सुभान, हर जगह पर मैं इमाम को देखता हूँ। तो ये कौन सी बिनाई है? ये बिनाई है दिल है, ये रोशनी दिल की रोशनी है। तो ये जो मुश्किल आती है मारिफत परवरदिगार में, यहाँ से आती है कि जहाँ पर इंसान के वजूद के अंदर ईमान में ज़ाफ़ होता है, इंसान नहीं देखता, ये कभी धुंधला देखता है। मसलन फ़र्ज़ करें, मैंने मिसाल दी कि मरकज़ी लाइट चली जाए, मरकज़ी लाइट ना जाए, कुछ लाइटें चली जाएँ, धुंधला धुंधला हो जाए, तो ज़ाहिर है कि मसलन यही लाइट्स अगर ना आए तो हमारा जो प्रोग्राम है ये साफ़ और शफाफ नहीं रहेगा, धुंधला हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि नूर के अंदर भी शिद्दत व ज़ाफ़ होता है। सुभान अल्लाह। जब नूर ईमानी इंसान के वजूद के अंदर आता है तो मसाइल को वो देखता है। इसीलिए कहा गया इत्तकू फिरासतल मोमिन, मोमिन की फिरासत से डरो बच्चो, बच्चो मोमिन की फिरासत से, कि यंजुरु बिनूरिल्लाह। सुभान अल्लाह। कि मोमिन अल्लाह के नूर से देखता है। वाह वाह वाह। तो एक मंजिल होती है कि मुख्तलिफ चीज़ें जो इस दुनिया के अंदर हैं उनको जब हम देख पाते हैं तो इस तरह से देखते हैं। अब आप इस कायनात को देखें, इस कायनात के अंदर जो ज़ाहरी अशिया हैं उनके देखने के लिए अगर नूर ज़रूरी है, और अगर ये नूर ना हो तो हम नहीं देख सकते,
तो एक मानवी नूर भी हमारे वजूद के अंदर ज़रूरी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तक्वे का नूर कहा जाता है, सुभान अल्लाह। जैसे ज़ुहद का नूर कहा जाता है, अगर वो ना हो तो हम मारिफत परवरदिगार तक नहीं पहुँच सकते। लिहाजा इसीलिए कहा गया कि इंसान को अपने वजूद के अंदर बार बार देखते रहना चाहिए, झाँकते रहना चाहिए, समझते रहना चाहिए, इस बात का इदराक करते रहना चाहिए कि उसकी कोई हकीकत नहीं है, ये एक ज़र्रा है। और जितना जितना वो अपने फ़क्र का एहसास करेगा उतना उतना गनाए परवरदिगार का उसे एहसास होगा, उतने उतना उसके वजूद के अंदर मारिफत आएगी। अब एक और मंजिल है, और वो मंजिल ये है कि एक मारिफत के मकाम पर जब कोई भी चीज़ है उसके माँ बाद का पता कब चलेगा, जब माँ कबल की इंतहा पता हो। बेशक जब माँ कबल की इंतहा पता हो तो उसको पता चलेगा कि ये माँ बाद इसका क्या है। अब किसी के इब्तिदा की मंजिल ही बहुत वसी है, कहीं पर इब्तिदा की मंजिल वसी है, तो अब इंसान कहाँ तक उसकी आखिरी सरहद को तलाश कर पाएगा जब इब्तिदा ही बहुत वसी है। अब आपको मैं एक मिसाल देता हूँ, आलम इम्कान है। आलम इम्कान को इंसान समझे कि आलम इम्कान कहाँ तक है, तो आप हम कहेंगे आलम इम्कान को हम कैसे हम दर कर सकते, कैसे बताएं, तो मुमकिनात का दायरा बहुत वसी है जी। तो जब आलम इम्कान बहुत वसी है तो आलम वजूद को कैसे समझेंगे आप? सुभान अल्लाह। जब आलम वजूद को नहीं समझ सकते तो जो वाजिबुल वजूद है उसे आप सुभान अल्लाह कहाँ से समझेंगे? सुभान अल्लाह। कैसे समझेंगे, कैसे दर करेंगे? तो इंसान के सामने जो दायरा है उसी दायरे में रह के वो सोचता है और उसी दायरे में रह के वो फिक्र करता है। अब आप मिसाल के तौर पर आप फ़र्ज़ करें कि एक शख्स है जो किसी एक ख़ास इलाके में रहता है, वहाँ से वो बाहर निकला ही नहीं जी, तो उसकी सारी दुनिया वही है। तो हम इस मादे में रहते हैं, इस मादे से निकले ही नहीं, तो हमारी सारी दुनिया यही है। जज़ाकुम अल्लाह। अब हम अपने रब को समझना चाहते हैं, कैसे समझेंगे? तो वो ज़वात मुक़द्दसा कि जिन्होंने अपने रब को पहचाना है और मारिफत हासिल की है और ज़र्रे ज़र्रे में उसके वजूद का एहसास किया है, ज़र्रे ज़र्रे में उसके वजूद का एहसास किया है, उनके वजूद के अंदर खशियत परवरदिगार पाई जाती थी, उनके वजूद के अंदर तवाज़ो पाई जाती थी। ये दलील थी मारिफत परवरदिगार की। इसलिए आप देखें कि अबू दर्दा कहते हैं कि रात की तारीकी में मैं निकला मौलाए कायनात के साथ, मौला गए, देखा कि एक नखलिस्तान में मौला ने इबादत की और ज़ारो कतार रो रहे हैं, उसके बाद मैंने ऐसे मौला को तड़पते हुए देखा कि ऐसा लगा जैसे कि मारगजीदा कोई तड़प रहा होता है। और फिर कुछ देर के बाद ऐसा महसूस किया, अबू दर्दा कहते हैं मुझे लगा कि कहीं अली ने दम ना तोड़ दिया। कहते हैं मैं भागता हुआ आया और आने के बाद कहा बीबी फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि के दरवाजे पर आया और मैंने कहा कि बीबी मैंने अली को इस आलम में देखा है नखलिस्तान में। अबू दर्दा तुमने एक बार अली को देखा है, मैं तो रोज़ अली को इसी आलम में देखती हूँ। सुभान अल्लाह। ये कैफियत है, ये वहाँ पैदा होती है कि जहाँ इंसान हिसारे मादिय से निकल जाता है, हिसारे मादिय से जब निकल जाता है और उससे नज़दीक हो जाता है। अब मंजिल ये नहीं होती है कि इंसान उसे कैसे पहचाने, अब मंजिल ये होती है कि वो जो सिफात परवरदिगार हैं उसकी तजल्ली बन जाता है, ये जलवागाह है सिफात इलाही बन जाता है। वाह। अब अगर किसी को कहना है कि समझना है कि यद खुदा, खुदा का हाथ, तो वो समझे कि यदुल्लाह का हाथ कैसा है। सुभान अल्लाह। अब अगर किसी समझना है कि ऐनुल्लाह, खुदा की आँख, तो वो देखे कि अली की आँख। अगर किसी को देखना है कि चेहरे परवरदिगार, तो अबू वजहुल्ला। सुभान। तो ये इंसान अहले बैत मज़हर सिफात खुदा, सिफात खुदा हैं। तो ये इस तरह से होता है कि जब इंसान अपने पेश नज़र जो गर्दोनुमा में जो मादियत का जो हिसार है उसे जब तोड़ दे और उसको तोड़ने के बाद आगे बढ़े और उस मकाम में इताअत पर कदम रखे कि जहाँ पर अब परवरदिगार की जानिब से इफाज़ फैज़ होता है, सुभान, जहाँ से एक नूर उसकी जानिब से आता होता है, परवरदिगार की जानिब से आता होता है। अब इंसान जब उस नूर का हामिल बनता है तो उसकी ज़ात जलवागाह इलाही बन जाती है। जज़ाकुमुल्लाह क़िबला, बहुत शुक्रिया। यकीनन एक अहम सवाल था और तौहीद की बहस यूँ भी हमारे यहाँ अकायद में बहुत अहम मानी जाती है, लेकिन उससे पहले मारिफत के लिए जो आपने खूबसूरत बयान पेश किया है, यकीनन हम आपके शुक्रगुजार हैं। इंशाल्लाह आपसे मज़ीद इस्तेफादा करते रहेंगे। यकीनन नाज़रीन, जो आज का हमने प्रोग्राम शुरू किया था मारिफत परवरदिगार को लेकर, तौहीद को समझने के लिए पहले मारिफत खुदा वंदे मुताल को समझना ज़रूरी है। इस राह में, मारिफत की राह में जो रुकावटें, दुश्वारियाँ और मुश्किलात हैं वो बहुत सारी हैं, लिहाजा उनमें से चंद एक का तस्करा हमारे मेहमान ने यहाँ पर किया है।
के मारिफत को, मारिफत खुदा तक पहुँचने में जो इस राह में जो मुश्किलें आती हैं उनमें से एक ये है कि हम जो दुनिया की हकीकत को समझते हैं, जो दूसरी चीज़ों को समझते हैं, वो मिसालों से समझ लिया करते हैं, या बेऐन ही वो चीज़ हमारे सामने आ जाती है तो हम उसे समझ सकते हैं। लेकिन परवरदिगार आलम के लिए ये कज़िया फ़र्ज़ नहीं किया जा सकता है। परवरदिगार बेऐन ही हमारे सामने नहीं आ सकता है, और उसने कहा लैसा कमिस्लिही शय, और उसकी मिसाल भी किसी चीज़ से नहीं दी जा सकती। तो एक ये दुश्वारी है जो मारिफत खुदा की राह में हमें पेश आती है। दूसरी दुश्वारी ये है कि हम मादियत की चार दीवारी में हर तरफ से घिरे हुए हैं, हमारे शब रोज़ मादियत में गुजरते हैं। लिहाजा परवरदिगार आलम को समझने के लिए जो भी मादियत का हिसार हमारे इर्द गिर्द है, हमें इसे तोड़ना होगा और फिर उस मानवियत से राबता बरकरार करना पड़ेगा, जिसके ज़रिए से हम परवरदिगार आलम के उस नूरानी वजूद को समझ सकते हैं, उसकी मारिफत को हम हासिल कर सकें। लिहाजा इस मानवियत को, मानवियत के ज़रिए जो मारिफत इलाही को पैदा कर सकते हैं, वो कौन हमें समझाएगा? वो अहले बैत अतहारी हमें समझाएँगे, जो वादी मारिफत के अमीर कारवां हैं, वो हमें बताएंगे कि उसकी मारिफत कैसे हासिल की जाएगी। यकीनन हमें गौर करना पड़ेगा कि हर चीज़ को हम ज़ाहिरी निगाहों से ही नहीं देख सकते इस माध्यम से, बल्कि हमारी दिल की निगाहें भी हैं, हमारी ईमान की निगाहें भी हैं। जब हम पाकिजगी के ज़रिए से उन्हें जिला बख्शेंगे तो यकीनन मारिफत के नूर को हम दिल की निगाहों से, ईमान की निगाहों से देख सकेंगे। नाज़रीन, इससे मुतालिक बहुत सारे सवाल आपके जहनों में भी उभरे होंगे, मारिफत से मुतालिक बहुत सारे सवाल हमारे जहनों में भी उभरे हैं, जो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आइंदा प्रोग्राम्स में इसके ऊपर गुफ्तगू की जाए, ताकि एक हद तक जो हमारा प्रोग्राम है वो किसी नतीजे पर आपको पहुंचा के समर बख्श हो सके और नतीजा आवर हो सके। फ़िलहाल आज की हमारी गुफ्तगू यहीं पर रुकेगी, हमें दीजिए इजाज़त इस उम्मीद के साथ कि नेक्स्ट एपिसोड में फिर से हम आपकी खिदमत में हाज़िरी का शरफ़ हासिल कर सकें, और जो मारिफत से मुतालिक कुछ बातें रह गई हैं, अहम हैं, उन पर इंशाल्लाह हम डिस्कस कर सकें। देखना ना भूलिएगा प्रोग्राम शरीयत की फ़िक्री बुनियादें। फ़िलहाल देखते रहिए हिदायत टीवी। खुदा हाफिज़।